रहेगी। हालांकि जो पूर्वी हवाओं का प्रभाव है चूरू, सीकर, उत्तर पूर्वी हवाओं का गंगानगर, हनुमानगढ़, जयपुर, अलवर, भरतपुर, धौलपुर आसपास के क्षेत्र है, यहाँ उत्तर पूर्वी हवाओं का प्रभाव रहेगा। हालांकि नागौर, बीकानेर के आसपास की स्थिति काफी मजबूत बनती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ हवाओं का उत्तर पश्चिमी और हवाओं का टकराव होने के कारण ट्रफ लाइन का निर्माण होगा। एक द्रोणिक रेखा बनने के कारण कई जगहों के लिए कोटा संभाग से लेकर देखा जाए तो आज तमाम राजस्थान के